इस जगह की असली खूबसूरती तब समझ आती है जब तुम यहाँ चुपचाप बैठ जाते हो। अगर तुम्हें ऐसी जगह पसंद है जो दिल को शांत करे तो वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि मैंने और भी कुछ मेमोरीज कलेक्ट किया है जो कि बहुत मजेदार और इंटरेस्टिंग होने वाला है।